नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे इस चैनल ट्रीटमेंट विद होम्योपैथी में। मैं हूं आपके साथ डॉक्टर अनिल कश्यप। दोस्तों, अगर आपको बलगम वाली खांसी है या आपको जुकाम है, गाढ़ा गाढ़ा जुकाम आता रहता है, या आपको पोस्ट नेज़ल ड्रिप या पोस्ट नेज़ल डिस्चार्ज की समस्या है, आपके गले में बलगम गिरता रहता है, तो उसको ठीक करने के लिए आप होम्योपैथिक मेडिसिन कालीबाइक्रोम 200 का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसकी 2-2 बूंदें सुबह दोपहर शाम दिन में 3 बार ले सकते हैं। इस मेडिसिन का कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होता है। अधिक जानकारी के लिए आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं और ऐसी ही हेल्थ से रिलेटेड वीडियो देखने के लिए आप हमें फॉलो या सब्सक्राइब कर सकते हैं।